ओहो ये क्या हो रहा है? ओहो एक साथ दो दो ट्रेन। ओहो ये देखो एक ट्रेन। ओहो ये देखो बुलेट ट्रेन भी है। ओहो वाह। ओहो ये क्या? गुड़िया रानी को क्या हो गया है? ओह नो ये क्या? ओह नो ये देखो स्नेक छिपकर बैठा हुआ है मिट्टी में। ओह नो ये देखो ये कितना खतरनाक स्नेक लग रहा है और मेरी गुड़िया रानी की गर्दन को छिपा रखा है। ओह नो चलो पहले इसकी पिटाई करवाते हैं। ओहो ये देखो मेरा घर। ओह नो ये देखो गुड़िया रानी की गर्दन तो यहाँ रखा हुआ है, अभी इसको सही करेंगे। ओहो ये देखो दो छोटे छोटे बेबी। ओह नो ये क्या? एरोप्लेन तुम यहाँ क्या कर रहे हो मेरे घर के ऊपर? ओहो वाह कैप्टन अमेरिका। चलो कैप्टन अमेरिका तुमको गोली मारना है, मारो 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 मारो, मारो। ओह वाह सांप तो गया काम से। थैंक यू कैप्टन अमेरिका गोली मारने के लिए, तुम बहुत बढ़िया हो। ओहो ये क्या स्नेक? अभी इसको लेकर बाहर चलेंगे, आओ चलो पहले इसको लेकर चलते हैं। चलो वाह। ओहो ये क्या? ओहो जल परी आई हुई लेने के लिए, ट्रैक्टर लेकर आई है जल परी और ओहो ट्रॉली भी है। ओहो बहुत बढ़िया। ओहो वाह जाओ ट्रैक्टर तुम इसको लेकर चले जाओ, ये बहुत गंदा स्नेक है, जाओ जाओ। ओहो ये क्या? ओहो ये देखो ये क्या है? ये तो हेलीकॉप्टर भी है। ओहो वाह चलो ट्रेन को ऑन करेंगे, जाओ हेलीकॉप्टर तुम यहाँ से जाओ जाओ जाओ। ओहो बहुत बढ़िया। ओहो ये किसका रिमोट है? ओहो ये तो एरोप्लेन का रिमोट है, चलो पहले एरोप्लेन को यहाँ से जाने देंगे, जाओ एरोप्लेन यहाँ से तुम भी चले जाओ, उसके बाद दोनों ट्रेन को ऑन करेंगे। ओहो ये देखो दो दो ट्रेन, जाओ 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 तुम भी जाओ। ओहो वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या? मेरी गुड़िया रानी की गर्दन। ओहो वाह ये देखो कितनी प्यारी गुड़िया रानी। ओ नो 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 ये क्या? ओ नो गुड़िया रानी तुमको क्या हो रहा है? तुम्हारे गर्दन को सही कर देते हैं, तुम कितनी प्यारी गुड़िया रानी हो, बहुत अच्छी लगती हो। ओहो वाह कितनी क्यूट गुड़िया रानी है। ओहो ये क्या? दो दो ट्रेन, सबसे पहले इस वाली ट्रेन को जाने देंगे। ओहो बहुत बढ़िया लग रही है जाते हुए। ओ नो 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 सीधे जाओ सीधे जाओ। ओह वाह बहुत बढ़िया। उसके ओह ये क्या? ये तो बुलेट ट्रेन है, चलो बुलेट ट्रेन को भी यहाँ से चलाएंगे, जाओ बुलेट ट्रेन। ओहो ये क्या? दो दो ट्रेन एक साथ। वाह देखने में कितना अच्छा लग रहा है, बहुत मजा आ रहा है देखने में। ओह ये देखो एक ट्रेन और ये बुलेट ट्रेन। ओ नो बुलेट ट्रेन तुम रुको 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 और तुम भी रुको तुम भी रुको। ओह वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या? ओ नो ये क्या? ओ नो ये क्या? ये क्या है? दो दो क्रोकोडाइल ने बंदी बना रखा है। ओ नो ये तो ऑटो रिक्शा है। ओ नो ये क्या हो गया? चलो पहले इसको मारेंगे। ओहो वाह ये देखो कितनी प्यारी बंदूक है, इसको गोली मारो गोली मारो गोली मारो। ओ नो ये क्या? ये तो डुप्लीकेट बंदूक है, इसको दूर फेंको। ओ नो अब क्या होगा? आओ चलो किसी से और मदद लेते हैं। ओहो ये क्या है? वाह ये तो हैमर है, चलो इससे पिटाई करवाएंगे, मारो मारो। ओह वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और इसको भी मारो मारो मारो। ओ नो ये क्या? ओ नो ये क्या? हैमर तो नहीं काम कर पा रही है। ओ नो ये देखो ये दोनों लोग भूतिया वाली गाड़ी से आए हुए हैं, अब तो जेसीबी को बुलाना पड़ेगा। जेसीबी तुम कहाँ हो? जेसीबी आ जाओ। ओहो ये देखो मेरी प्यारी जेसीबी आ गई। ओह वाह सबसे पहले इसको किनारे करेंगे और जेसीबी से पिटाई करवाएंगे। थैंक यू जेसीबी तुम एक ही बार में आगे बुलाने पर। मारो इसको मारो मारो। ओह बहुत बढ़िया और मारो इसको, गिरा के मारो इसको, गिराओ गिराओ अब मारो। वाह बहुत बढ़िया तुम बहुत बढ़िया जेसीबी हो। थैंक यू जेसीबी पिटाई करने के लिए। ओहो ये क्या? ऑटो रिक्शा। आओ चलो अपने ऑटो रिक्शा को यहाँ से लेकर चलेंगे। ओहो चलो ऑटो रिक्शा तुम यहाँ से भाग के चलो, भागो भागो भागो। ओहो ये क्या? जेसीबी, चलो तुमको जेसीबी के ऊपर बैठाएंगे। ओह ये क्या? ओह दोनों को बैठाएंगे। ओह वाह बहुत बढ़िया। ओह ये देखो ये भूतिया वाली दो दो गाड़ी है, इसको भी मारो, भूतिया वाली गाड़ी को भी मारो, बहुत बढ़िया। ओह नो ये क्या? ओहो टाइगर तुम ये क्या कर रहे हो? ओह नो ये क्या? ये तो हेलीकॉप्टर है। ओह नो टाइगर तुम नीचे उतरो नीचे उतरो। ओह वाह कितना बढ़िया हेलीकॉप्टर है। ओह नो ये क्या? ओहो ये क्या? एलिफेंट। और ये कौन सा जानवर है? ओह नो तुम लोग किसके ऊपर बैठे हुए हो? ओहो तुम लोग नीचे उतरो और तुम भी नीचे उतरो, जाओ तुम लोग यहाँ से चले जाओ। ओह ये देखो ये तो जाने वाला रास्ता है। ओहो ये क्या? एलिफेंट। एलिफेंट जाओ तुम भी यहाँ से जाओ जाओ जाओ। ओह वाह बहुत बढ़िया जाते रहो। ओह ये क्या? जाओ तुम भी चले जाना। ओहो ये क्या? ओहो इसके नीचे क्या है? इतनी सारी मिट्टी, चलो यहाँ खुदाई करके देखते हैं। ओहो ये क्या है? ओहो ये क्या? ये तो कोई जादुई घड़ा लग रहा है। ओह नो चलो इसको ओपन करते हैं, इसको पहले और खुदाई। ओह ये क्या? इसको ओपन करो, इसमें क्या है? ओ नो ये क्या?
इतने सारे मार्बल गोली। ओ वाह, ये देखो मिट्टी में इतने सारे मार्बल गोली थे। आज तो बहुत मजा आएगा खेलने में। ओहो वाह, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आएगा। ओहो ये क्या, ओहो ये क्या, ये क्या है? ये तो जू ट्रक है। चलो अपने जू ट्रक को लेकर चलते हैं। चलो जू ट्रक, चलो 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 चलो। ओह नो, ये क्या, रुको रुको रुको, ये क्या? ओहो ये तो क्रेन है। ओहो ये क्या, ढोलक पीटने वाली बिल्ली। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? ओहो ये क्या, यहाँ भी दो दो ट्रेन की पटरियां हैं। ओहो ये देखो, एक ट्रेन और दूसरी वाली। ओहो ये देखो, दो दो ट्रेन। वाह, आज तो बहुत मजा आने वाला है। ओहो पंछी क्या कर रहे हैं? ये तो मार्बल गोली खेल रहे हैं। ओह नो पंछी, तुम जाओ, यहाँ से चले जाओ। ये देखो, यहाँ दो दो ट्रेन आई हुई है, अभी तुम लोग चोट खा जाओगे। ओहो तुम यहाँ ढोलक पीटो, यहाँ पीटो, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ये तो फायर वाली गाड़ी है। अरे भाई तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? ओह नो, ट्रेन के पटरियों पर नहीं चलना चाहिए, तुम जाओ नीचे चलाओ। ओह वाह, बहुत बढ़िया। चलो सबसे पहले ट्रेन को ऑन करेंगे। आओ सबसे पहले इस वाले ट्रेन को ऑन करेंगे। ऑन करो, ऑन करो। ओ ऑन करो भाई। ओ वाह, बहुत बढ़िया। ओह ये क्या, आओ तुम भी आओ। वाह, ओह ये क्या, एक साथ दो दो ट्रेन। ओहो ये क्या, दो दो ट्रेन एक साथ जा रही है। ओह वाह, ओह नो ये क्या, अभी तो धक्का होने वाला है। ओह नो ये क्या, रुको रुको रुको। ओह नो ये क्या, ओ एक साथ दो दो ट्रेन। ओह नो ये क्या, धक्का हो जाएगा अभी। ओह नो, वो बड़ा मजा आ रहा है देखने में। ओह नो, रुको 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 रुको, रुको रुको भाई, रुको रुको। ओह नो ये देखो, ओह नो तुम बहुत गंदी ट्रेन हो। ओह नो, रुको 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 रुको, ये तो भूतिया ट्रेन है भाई। ओह नो ये क्या, ओह नो ये देखो, इसका तो एक्सीडेंट हो गया। ओह नो ये क्या, तुम बहुत गंदी हो, अभी तुमको बहुत मार पड़ेगी। ओहो ये क्या पंछी, जाओ तुम लोग यहाँ से भाग के चले जाओ, यहाँ तो ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया। ओह नो तुम जाओ यहाँ बैठो, बहुत बढ़िया। ओहो ये देखो, तुम्हारी मार्बल गोली, तुम्हारी मार्बल गोली इस पर लोडिंग कर देंगे। जाओ जाओ जाओ, तुरंत भाग के जाओ। ओहो ये क्या, ट्रक, जाओ तुम भी चले जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ट्रेन, तुम बहुत गंदे हो। ओहो ये कौन है? ये तो डांसिंग वाला मेढक लग रहा है। ओहो वाह, तुम कितने बढ़िया डांस कर लेते हो, बहुत बढ़िया डांस कर लेते हो। रुको भाई, रुको रुको रुको, ये क्या? ओहो तुम किसके ऊपर बैठे हुए हो? ओह नो, जेसीबी के ऊपर, छोटी वाली जेसीबी के ऊपर। ओह नो क्यूट, पर तुम नीचे उतरो, तुम नीचे उतरो। ओहो ये क्या, जेसीबी। ओहो ये क्या, यहाँ तो एक्सीडेंट हो गया जीप का। ओह नो, जीप कौन चला रहा था? ओहो जीप तो पंछी चला रहे थे। ओह नो जेसीबी, तुमको इसकी मदद करनी है। चलो जेसीबी तुम सीधा कर दो, सीधा करो सीधा करो। ओह और ऊपर करो, इसको सीधा कर दो। ओह वाह, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या पंछी, तुम बहुत तेज जीप चला रहे थे, जाओ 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 यहाँ से। ओह वाह, थैंक यू जेसीबी, सीधा करने के लिए, तुम बहुत बढ़िया जेसीबी हो। ओहो ये क्या, ये तो फैशन बॉय है, अभी इसका फैशन देखा जाएगा। ओहो ये क्या, छिपकली। ओह वाह, आज तुमने बहुत बढ़िया काम किया जो छिपकली को ऊपर कर दिया। ओहो ये देखो, दो दो छिपकली, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया क्रेन। ओहो ये क्या, ये तो फैशन बॉय है, इसका तो फैशन देखा जाएगा। ओह वाह, ओ बीच में बीच में बीच में। ओह वाह, ओह ये क्या, ओहो ओह वाह, बहुत बढ़िया। तुम यहाँ रुको रुको रुको। ओह ये क्या, यहाँ तो डांस होने वाला है। ओह ये तो घोड़ा लग रहा है, और ये कौन है? ओहो ये तो क्यूट वाला पांडा है, यहाँ तो डांस होगा। और इसको देखने के लिए कौन आया हुआ है? ओह बहुत सारे लोग आए हुए हैं। ओह ये क्या, जंगली जानवर आए हुए हैं। ओह ये देखो, खतरनाक वाला जंगली जानवर। ओहो ये क्या, बस तुम दोनों ये क्या कर रहे हो? ओह नो, तुम दोनों नीचे उतरो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, तुम लोग यहाँ रुके रहो। ओहो ये क्या, डांस, चलो सबसे पहले घोड़े को डांस कराएंगे। ओहो ओ नो नो, डांस करो। ओह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, तुम तो बहुत बढ़िया डांस कर लेते हो। ओ तुम पीछे जाओ। ओह वाह, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। ओ रुको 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 भाई, रुको रुको रुको, ये क्या, अब तो पांडा डांस करेगा, तुम भी डांस करो। ओहो वाह, कितना बढ़िया डांस कर रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। ओहो वाह, रुको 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 रुको, ये क्या? ओहो ओ छोटे छोटे बेबी, जाओ तुम लोग यहाँ से चले जाओ। ओहो ये देखो, जाने वाला रास्ता भी है, जाओ तुम भी जाओ। ओह वाह, और तुम भी जाओ, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, बस को क्या हो गया? ओह नो, बस जाओ तुम भी चले जाओ। ओह ये क्या, ओहो दो दो सुपरमैन आए हुए हैं डांस देखने के लिए। ओहो मेरा बेबी भी डांस देख रहा है। वाह, ओह नो ये क्या, ओ बाइक को क्या हो गया?
ओ नो, बाइक का तो एक्सीडेंट हो गया। ओ ये कौन सा जानवर है? ओ नो, तुमने तो एक्सीडेंट कर दिया। तुम जाओ यहाँ से, जाओ जाओ, तुरंत जाओ, तुरंत जाओ। ओ वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या बाइक? चलो बाइक को सीधा कर देते हैं। ओहो, तुम तो बहुत बढ़िया बाइक हो। वाह, ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं किसी दूसरे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।